सुजीत जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। बड़े ही प्यार से सिर्फ आपके लिए बनाया है। तो चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। सुजीत जी, तुझे देखकर ये जहान रंगीन नज़र आता है। हाँ जी, तुझे देखकर ये जहान रंगीन नज़र आता है। तेरे बिना दिल को चैन कहाँ आता है। तेरे बिना दिल को चैन कहाँ आता है। तुम ही हो मेरे इस दिल की धड़कन। तेरे बिना ये जहान बेकार नज़र आता है। तेरे बिना ये जहान बेकार नज़र आता है। सुजीत जी, आप कितने अच्छे हो। आई लव यू।